મહારાષ્ટ્રની સારવાર લેવા આવેલા સિવિલની બેદરકારીના કારણે દર્દીનું મોત લાપરવાહીના કારણે મોત થયાના આક્ષેપો ગઈકાલે સારવાર લેવા આવેલા તુષાર ગાવિત નામના યુવકનું મોત થયું મહારાષ્ટ્રના નવાપુર જિલ્લામાં શેરડીની ગાડી પલટ થઈ ગઈ હતી પરિવારને વગર જાણ કર્યા વગર ઓપરેશન કરવા લઈ જવામાં આવ્યો પરિવારનો આક્ષેપ પરિવારમાં એકલો એક જ ભાઈ હતો મૃતક નવાપુરના માસમા ગામના રહેવાસી હોવાનું જાણવા મળ્યું आप ना, आपका ना, मेरा नाम मुकेश मधुसूदन गामित है आप कहाँ से आए मैं जो एक्चुअली सूरत में ही हूँ जी थ्री में मेरा जॉब है जी थ्री में आपका जॉब है सर अभी आप कहाँ पे है अभी सिविल हॉस्पिटल में आया हूँ मैं क्या हुआ पूरी क्या है पूरी घटना क्या बनी पूरी घटना में क्या हुआ सर कल नवापुर से पेशेंट गाड़ी के अंदर ट्रक के अंदर दब गया था सीडी का गन्ना में तो वहां से इसको सूरत सील में एडमिट करने के लिए बोला और पांच बजे इधर वो लोग आ गए थे एम्बुलेंस में उसके बाद दोनों डॉक्टर एक दूसरे को दौड़ रहे थे कि भाई ये तेरा ये मेरा ऐसा करके लोगों ने तीन घंटे निकाल दिए और ट्रीटमेंट नहीं हुई जब आगे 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 हो, अभी मैं चाहता हूँ अभी ये लोग बोल रहे हैं कि धबका चालू और पेशेंट हमको अंदर जाने ही नहीं दे रहे डॉक्टर साहब कौन है डॉक्टर का नाम डॉक्टर का नाम हमें नहीं पता है सर उसको कोई रीजन तो चाहिए क्या है अंदर कभी बोलते हैं नहीं अप, अपने बीच में नहीं रहा कभी बोलते हैं दबका रहा चालू है वो तो लड़के का पूरा नाम क्या है इसकी उम्र कितनी है तुषार सुरे, सुरेश सुरेश गावित चौबीस साल की उम्र है उसकी